दोसो आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे एक famous Victorian poet Alfred Lord Tennyson की लिखी एक बहुती famous poem Break, Break, Break दोसो इस poem को लिखा था Alfred Lord Tennyson ने अपने एक दोस्त Arthur Helm की याद में बहुती famous poem है मैं line by line इसको समझाने की कोशिच करूँगा चोटी poem है लेकिन बहुत ही interesting है इसको allergy की तरह माना जाता है चलिए शुरू करते हैं मिलता हूँ इस वीडियो के end में इस poem को Alfred Lord Tennyson ने अपने एक दोस्त की याद में लेखा थे उस दोस्त का नाम था Arthur Helm Arthur Helm की 22 साल की छोटी से उम्मर में डैथ हो गई थी इस poem में Tennyson एक समुद्र के किनारे बैठ है और अपने दोस्त Helm को याद कर वो समुद्र से उठने वाली लहरों को बोलते हैं कि break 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 तोड़ो जिस तरह से समुद्र की लहरे आकर किनारे पर गिर रही है उससे एक satisfaction मिल रहा है Tennyson को वो कहते हैं break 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 on the cold grey stone O.C कि ओ समुद्र, ओ समुद्र की लहरों उठो और आकर गिरो किनारे पर पड़े इन cold grey stones पर, इन पत्थरों पर and I would that my tongue could utter the thoughts that arise in me इन लाइन्स का मतलब यह है कि Tennyson के दिमाग के अंदर जो thoughts उठ रहा है न उनकी जबान उन thoughts को बाहर नहीं निकाल सकती कि अभी अभी उनकी loving friend की death हुई है और उनको समझ नहीं आ रहा कि वो क्या बोले वो जब समुद्र के आस पास अपनी नजरे दोड़ाते हैं तो देखते हैं एक fisherman boy को एक मच्वारे का लड़का that he shouts with his sister at play जो अपनी बहन के साथ खेलता हुआ चिला रहा था दूसरी तरफ Tennyson को दिखता है एक sealer lad यहाँ पर lad का मतलब है लड़का मतलब एक नाव चलाने वाला जो नाव चलाता हुआ घाटी में जा रहा था और गा रहा था that he sinks in his boat on the bay बे की तरफ बढ़ रहा था और वो गा रहा था यहाँ पर पायट Alfred Lord Tennyson उन दोनों से जैलिस है उस चिलाते हुए बच्चे से और उस नाव चलाने वाले नाविक से कि उनके मन में जो कुछ भी आ रहा है वो बोल पा रहा है लेकिन पायट यहाँ पर अपनी बात किसी से कहने पा रहा है and the stately ships go on to their heaven under the hill और समद्र में कुछ stately ships बहुत बड़े ships भी हैं जो hill के पास बढ़ रहे हैं पाहाड के पास वहाँ पे शायद उनकी मन्जिल है लेकिन बट ओ for the touch of a vanished hand लेकिन यह सारी चीजे भी मुझे उस touch को भुलाने में मदद नहीं कर पा रही है एक vanished hand का touch मतलब एक हाथ जो गायब हो चुका है मेरे दोस्त का हाथ जो गायब हो चुका है उसके touch को भुला पाने में मेरी मदद नहीं कर पा रही है and the sound of a voice that is still और उस दोस्त की आवाज हमेशा के लिए खामोश हो चुकी है मेरा दोस्त जो कभी मेरे पास था अब वो जा चुका है उसकी आवाज अब मुझे कभी सुनाई नहीं देगी उसके हाथ के touch को मैं कभी फील नहीं कर पाऊँगा इसलिए वो इस समुद्र को बोल रहा है कि break, break, break at the foot of the cracks oh see कि ओस समुद्र अपनी लहरे उठाओ और आओ किनारे पे पड़े अपने पत्थरों से टकराओ but the tender grace of a day that is dead will never come back to me लेकिन सच तो ये है कि जो अच्छे दन मैंने अपने दोस्त के साथ गुजारे थे वो भी मेरे दोस्त के साथ खत्म हो चुके है सच ये है कि वो अब कभी लाट कर नहीं आएगा और इनी लाइन्स के साथ ये पूएम खत्म होती है अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी आज की इस वीडियो पसंद आई होगी मिलता हूँ next वीडियो में